हाँ, एक ये रहा हमारा बाबू, ये है, और एक इसका दोस्त नहीं है जो, एक वो, ये दोनों एक ही उम्र के हैं और पता नहीं दोनों सेम कहाँ से आए। जब हम लाए तब हमारे पड़ोसी भी लाए थे अपने बिल्ले को, वो बिल्ला है, ये बिल्ला है, पर इन्हें पहले पता नहीं था कि ये बिल्ला है क्योंकि इन्होंने इसको उठाया था कहीं से। बोल रहे थे पहले ये बिल्ली है, पर हमें सुरा को पता था क्योंकि जहाँ से सुरा को लेके आए वो आंटी ने हमें बता दिया था कि ये बिल्ला है। ये देखो, इन दोनों में बहुत फर्क है, अभी दूर से लगता नहीं है, दोनों सेम ही दिखते हैं, पर हमारा सुरा थोड़ा गोरा है और इनका जो है थोड़ा सा ब्राउन है। ये देखिए, ये सोता है, शांत है बहुत ज्यादा, पर हमारा बहुत हरामी है, हमारा एक नंबर का हरामी है हमारा सुरा।